एक दिन किसान को गर्मी में बहुत जोर की भूख लगती है। वो कबूतर से कहता है, कुछ चटपटा खिला। कबूतर हड़बड़ा जाता है, लेकिन फिर खुद ही टमाटर के बीज बो देता है। हर दिन उसकी देखभाल करता है, पानी देता है, धूप से बचाता है, गाना भी सुनाता है। कुछ ही हफ्तों में पूरा खेत लाल टमाटरों से भर जाता है। कबूतर टोकरी में टमाटर भर कर लाता है। किसान उन्हें पीसकर मसालेदार टमाटर सूप बनाता है और मजे से पीता है। किसान बोलता है, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा स्वाद है, और चैन की नींद सो जाता है। पर कबूतर वहीं बैठा धीरे धीरे सूप के छींटों से गीला होता है और सोचता है, फिर भी किसी ने लाइक नहीं किया।